Hello student, welcome to Sir Tarun Rupani's classes. Today we are going to learn, we are going to open our new chapter for class 11 for our rockers, The Portrait of a Lady. So first of, rockstar, feel free to start from here. Okay. Yeah, rockstar once again, welcome to your class, and today we are going to cover the very first chapter of class 11, The Portrait of a Lady. Okay, so first of all let me clear the objective of today's class. आज के क्लास में मैंने कुछ नई चीज़ों को इंट्रोड्यूस किया है. पहली चीज़ आपकी समरी होगी, दैट्स वेरी क्लियर टू एवरी वन. सेकेंड चीज़ क्या होगा, एक हमने साइड में एक चीज़ ऐड किया है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आप लोगों को साइंस, फिजिक्स, मैथमेटिक्स सारी चीज़ें पढ़ने के लिए आप लोगों को क्या होता है कि एक माइंड आपको शार्प करना पड़ता है, काफ़ी इंटेलिजेंसी की यूज़ करना पड़ता है आपको. और ऐसे में ही जो मेमोरी होती है दैट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन मग अप ईच एंड एवरी थिंग दैट इज़ वेरी नेसेसरी. एंड इट इज़ ऑल्सो वेरी नेसेसरी फॉर यू टू मग अप ऑल दोज पॉइंट as and when those are required. So memory power plays a very important role in the career of a student. Okay, so second hum logo ka objective hoga cognitive development, and third one is sentence analysis. Okay, just wait. Okay, so okay, so today we are going to cover three main important points. First, the summary of The Portrait of a Lady. Second one is cognitive development, and in cognitive development section we are going to cover how to strengthen your memory power, which is very important for you. And third one is sentence analysis. Sentence analysis mein aapko kya hoga, if you are reading any newspaper or any text written in English, so somewhere you find it difficult to understand or grasp each and everything. So this teaching will help you a lot. Aur sentence analysis mein main kya karunga, aapka jo pehla jo chapter hai uska first paragraph main analysis karke dikhaunga. So in case agar aap kahin bhi kisi bhi english ko text ko agar padhne mein pareshani hoti to aap ye technique use kar sakte ho. Aur is sentence analysis ke through hi हम लोग क्या करेंगे, हम लोग करेंगे कॉम्प्रिहेंशन, जो रीडिंग सेक्शन को भी कवर करेंगे. ठीक है, सो टुडे क्लास इज गोइंग टू बी अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, एंड सर्टेनली इट्स गोइंग टू बी अ न्यू, समथिंग न्यू इज गोइंग टू बी इंट्रोड्यूस टू यू. ओके, लेट्स फर्स्ट ऑफ ऑल टॉक अबाउट समरी ऑफ द पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी. यू नो देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ पोर्ट्रेट, सम वन स्केच any picture through the brush or the pencil, it is a kind of drawing or sketching. Agar unhi cheezon ko hum shabdon mein agar kahe, if we try to put all the sketching in a word, isko bolte ya to pen down karna ya isko hum bolte hai portrait karna. But portrait is done through the paints, not through the brush, that is the main thing. Okay, so ye jo the portrait of a lady hai, yes, yes, the portrait of a lady जिसको कि a well known, you know, short writing writer, novelist
and you know, journalist. They are known with different name with his profession, and his name is Khushwant Singh. ओके तो खुशवंत सिंह ने अपने बचपने के दिनों को वो याद करते हैं, और जैसे वो बचपनों के दिनों में याद करते तो उनके जहन में जो सबसे पहली तस्वीर उभर के सामने आती है वो है उनकी दादी की तस्वीर. ओके, शी इज़ वेरी वेरी ओल्ड. और खुशवंत सिंह एक जगह पे लिखते हैं कि वो पिछले 20 सालों में अपनी दादी को ठीक उसी तरह से देख रहे हैं जैसे वो 20 साल पहले थी. यानी कि वो उम्र के उस स्टेज पे है जहाँ पे और ज़्यादा चेंजेस नहीं हो रहे हैं. और जैसा कि आप लोग जानते हो कि जब माँ बाप या पेरेंट्स कहीं जॉब पे जाते हैं तो एक बहुत ही कंक्रीट, एक बहुत ही अच्छी बॉन्डिंग जो देखने को मिलती है वो है ग्रैंड पेरेंट्स और ग्रैंड सन के बीच में. और ऐसे ही कुछ कहानी है. और इस कहानी को अगर देखा जाए, एक एनालिटिकल व्यू लिया जाए, तो इस कहानी को देखा जाए तो 4 फेज़ है. पहला फेज़ कब है? जब राइटर के पेरेंट्स, खुशवंत सिंह के पेरेंट्स जब जॉब करने के लिए वे सिटी में जाते हैं तो खुशवंत सिंह को उनकी अपनी दादी के साथ वो लोग गांव छोड़ देते हैं. एंड बोथ ग्रैंडसन एंड ग्रैंड मदर वॉज लिविंग टुगेदर एंड इट वॉज अ वेरी लवली एक्सपीरियंस. दे वर शेयरिंग समथिंग अ वेरी यू नो वेरी डिफरेंट, वेरी वेरी लवेबल, वी कैन से वेरी लवेबल एटमोसफियर दे फाइंड अराउंड देमसेल्व्स, एंड दैट इज़ अ वेरी इम्पॉर्टेंट थिंग. अच्छा, इसमें आप एक चीज़ और देखोगे कि खुशवंत सिंह की एक जो बहुत ही ख़ास चीज़ होती थी वो क्या थी, एंड दैट वॉज द पर्टिकुलरिटी ऑफ डिस्क्रिप्शन. वो किसी भी चीज़ की, किसी भी स्टोरी की एक जो खाका निगारी करते थे वो बहुत ही अलग तरीके से करते थे. और शायद यही एक वजह है कि खुशवंत सिंह को उनके कंटेम्प्रेरी राइटर में एक अलग जगह मिलती है. ओके, तो कहानी स्टार्ट होती है कि जब खुशवंत सिंह बहुत छोटे थे और उनके पेरेंट्स शहर में, सिटी में जॉब कर रहे थे, तो ऐसे में क्या था कि खुशवंत सिंह और दादी ये दोनों लोग एक साथ, और गांव में ये लोग रहते थे. ठीक है, द राइटर रिकॉर्ड्स हिज ग्रैंड मदर एज अ शॉर्ट, हेल्दी एंड स्लाइटली बेंट. और उनकी जो दादी थी थोड़ा मोटी थी, थोड़ा झुकी हुई, स्लाइटली बेंट मीन्स एज की वजह से भी जो एक स्लॉचनेस जो आ जाती बॉडी में वो भी थी. हर हेयर्स वर सिल्वर इन कलर एंड वर स्कैटर्ड मैसली ऑन हर रिंकल्ड फेस. और उनके जो बाल थे पूरी तरीके से गूंधे हुए थे, इधर उधर छितरे हुए थे. इट मीन्स दोज हेयर वर नॉट प्रॉपरली सेटल डाउन इधर इन हिज इन हर जॉइंट्स और समवेयर एल्स. शी यूज्ड टू वॉक अराउंड द होल हाउस इन वाइट क्लॉथ. शी केप्ट हर वन हैंड रेस्टिंग ऑन हर वेस्ट एंड द अदर हैंड वॉज टेलिंग द बीट्स ऑफ हर रोजरी. इट मीन्स शी वॉज इन द हैबिट ऑफ यू नो जप, जैसे कि होता है थोड़ा ओल्ड पीपल होते तो वो लोग जप करते हैं, तो हमेशा रोजरी, हमेशा वो जो मंत्र तस्बीह होती है वो अपने हाथों में लिया करती थी, और पूरे घर में इधर से उधर टहलती रहती थी. एक हाथ उनका पीछे कमर पे होता था. सो राइटर ने इस पैराग्राफ्स के द्वारा व्हाट ही वॉज ट्राइंग टू से, ही वॉज सिंपली ट्राइंग टू पोर्ट्रे द ओल्ड एज ऑफ हर ग्रैंड मदर. दैट इज द यूनिक थिंग इन दिस पैराग्राफ. द राइटर थिंक ऑफ हर एज नॉट वेरी प्रीटी बट कॉन्स्टेंटली ब्यूटिफुल ऑल द टाइम. ओके, और राइटर की ये कहना है कि ये बहुत ही शी वॉज नॉट वेरी प्रीटी, वो बहुत ही सुंदर नहीं थी. प्रीटी लफ्ज एक ऐसा होता है जो यंग एज के लिए ज़्यादा यूज किया जाता है, लेकिन उनके नयन नक्श, सारी चीज़ें अभी भी बहुत सुंदर थे, वो देखने में अभी भी सुंदर दिखती थी. He compares her calm face with the winter landscape. During their lengthy stay in the village, grandmother woke him up from the bed in the early morning, plastered his wooden slate, organized his breakfast, and sent him to the school. Okay, अब यहाँ पे जो bonding थी उसमें grandmother का काम क्या था? रोज सवेरे खुशवंत सिंह को जगाना, उनको dress करना, उनको नाश्ता बना कर देना, और एक पहले होती थी प्लास्टर्ड, यू नो पहले जैसे हम लोगों के पास कॉपी पेन है, लेकिन इन ओल्डन डेज वहाँ पे एक तख्ती यूज़ किया जाता था,
और उस पर चौक से लिखा जाता था। तो अब वो तख्ती की जगह क्या करना पड़ता था, रोज़ उसको जो है ब्लैक वाइट उसको रोज़ जो है कलर करना पड़ता था ताकि चौक उस पर चल जाए। ओके, द टेम्पल वॉज कनेक्टेड टू द स्कूल। शी सैट इनसाइड एंड स्टडीड द स्क्वायर्ड टेक्स्ट व्हाइल द चिल्ड्रेन लर्नड द अल्फ़ाबेट। और जब वो स्कूल में बच्चों खुशवंत सिंह के साथ ही जाती थी और अक्सर वो क्या करती थी, कुछ जो है रोटी बासी होती थी अपने साथ रख लिया करती थी। और जब खुशवंत सिंह स्कूल में हुआ करते थे तो वहाँ पे पास में ही एक टेम्पल थी और उस टेम्पल में वो जाकर बैठ जाया करती थी और रिलीजियस बुक पढ़ती थी, मंत्र जाप करती थी और खुशवंत सिंह उधर स्कूल में पढ़ाई किया करते थे। ओके, ऑन देयर वे बैक टू द होम एंड यूज टू गिव द स्टेल चपाटीज टू द स्ट्रीट डॉग्स, अ टर्निंग पॉइंट इन द ब्यूटिफुल रिलेशनशिप अराइव व्हेन दे वेंट टू लिव इन ए सिटी। ओके, अब एक फेज यहाँ पे जो बॉन्डिंग है ग्रैंड सन और जो ग्रैंड मदर के बीच में जो एक बॉन्डिंग है, अब वहाँ पे एक टूट रहा है और हो ये रहा है कि एक इन्फॉर्मेशन आती है और जो राइटर के जो पेरेंट्स हैं वो ये चाहते हैं कि उनका बेटा और उनकी माँ उनके साथ ही शहर में रहे। तो अब यहाँ से खुशवंत सिंह का एक दूसरा फेज शुरू हो रहा है। अभी तक दादी और ग्रैंड सन में क्या था, उनको केयर करना, नाश्ता बनाना और साथ में स्कूल लेकर जाना और साथ में कुछ रोटियां रख लेती थी और लौटते टाइम उन रोटियों को उनको जो स्ट्रे डॉग्स हुआ करते थे उनको खिलाती थी। और मंदिर में वो जब तक खुशवंत सिंह अपने क्लास में होते थे, दादी बगल में ही एक मंदिर थी वहाँ पे हमेशा रिलीजियस बुक पढ़ती थी या जाप करती थी। नाउ द राइटर यूज टू गो टू द सिटी स्कूल ऑन ए स्कूल बस एंड स्टडीड सब्जेक्ट लाइक इंग्लिश, फिजिक्स, मैथमेटिक्स एंड मैनी मोर सब्जेक्ट दैट इज ग्रैंड मदर कुडंट अंडरस्टैंड एट ऑल। लेकिन अब जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो रहा था तो उसके सब्जेक्ट भी चेंज हो रहे थे। अब उसको मैथमेटिक्स, साइंस, तरह तरह से ही वॉज इंट्रोड्यूस टू डिफरेंट सब्जेक्ट एंड इट वॉज अनफॉर्चुनेट दैट ऑल द सब्जेक्ट वॉट वॉज बींग लर्न बाई खुशवंत सिंह वॉज टोटली अब्स्ट्रूज अनअंडरस्टैंडेबल टू हिज ग्रैंड मदर। अब जो सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे थे उसमें उसकी दादी को कुछ भी नहीं आता था। तो अब क्या करती थी दादी, किसी भी तरह की अपने ग्रैंडसन को मदद नहीं दे रही थी, जिससे वो खुद भी जैसे लगता है कि एक उनको भी अच्छा नहीं लग रहा था कि मैं अपने यू नो ग्रैंडसन के लिए कुछ नहीं कर पा रही हूँ। हिज ग्रैंड मदर कुड नॉट नो लॉन्गर गो टू स्कूल विथ हिम टू सेंड हिम। शी फेल्ट अपसेट दैट देर वॉज नो टीचिंग अबाउट गॉड एंड स्क्रिप्चर एट द सिटी स्कूल। और दादी को एक परसेप्शन ये भी उनके माइंड में बना हुआ था कि आज के स्कूलों में ना तो कोई धार्मिक किताबें पढ़ाई जा रही है, ना किसी तरह के कोई मोरल्स पढ़ाए जा रहे हैं और ये तकलीफ उनको हमेशा रहती थी और उनको स्कूल सिटी की स्कूल में अच्छा नहीं लगता था। तो उन्होंने स्कूल उसके साथ जाना छोड़ दिया। ओके, ही वॉज गिवन म्यूजिक लेसन बट शी सेड नथिंग। She thought music was dreadful. It was just good for prostitutes and beggars, according to her. It was not intended for gentlemen. अच्छा, एक perception पुराने लोगों में और था कि पहले music को लोग बहुत ही एक artistic way में नहीं लेते थे। वो consider करते थे कि गाना बजाना, singing और any kinds of playing musical instrument are just below the standard. तो उसकी दादी भी was not an exception फॉर हिज जनरेशन, क्योंकि वो जिस जनरेशन में आई थी वहाँ पर ये जो गाना बजाना ये सारी चीज़ें प्रोस्टिट्यूट्स लोगों का काम था और उसको एक आर्ट्स नहीं समझा जाता था और उसको हमेशा ही एक बिलो स्टैंडर्ड समझा जाता था। और उनका ये कहना है कि ये सारी जो तालीम या जो शिक्षा या जो टीचिंग स्कूलों में दी जा रही है, स्पेशली म्यूज़िक, वो एक्चुअली जो है बिलो स्टैंडर्ड है, वो जेंटलमैन लोगों के लिए है ही नहीं। So that was the perception. There was, you know, we can see a communication gap in the terms of thought, in the terms of taking music and other subject
below standard was something to be considered very seriously. Now, आप खुशवंत सिंह की लाइफ में थर्ड फेज स्टार्ट हो रहा है. पहला फेज क्या था कि वो गांव के स्कूलों में जाते थे तो ग्रैंड मदर वॉज वेरी सपोर्टिंग. ईच एंड एवरी थिंग वॉज टेकन केयर ऑफ बाई ग्रैंड मदर. लेकिन जब वो शहर में जाते हैं तो बिकॉज ऑफ बींग इन डिफरेंट टूवर्ड्स न्यू सब्जेक्ट और बिफोर बिकॉज ऑफ कंसिडरिंग ऑल दिस थिंग टू बी बिलो स्टैंडर्ड, तो अब दादी का इन्वॉल्वमेंट थोड़ा जो है अपने ग्रैंड सन के लिए कम हो जाता है. ओके और जिसके कारण वो स्कूल जाना छोड़ देती हैं और वो ज़्यादातर वक्त जो है घर पे ही बिताती हैं. दे हैव अ लॉट ऑफ बर्ड्स, छोटे छोटे रोटी के टुकड़े करके और बरामदे पे या छतों पे रख देती थी और चिड़िया उसको खाती थी. तो देर इज़ अ डिफरेंट काइंड्स ऑफ बॉन्डिंग वॉज टेकिंग प्लेस और फ्लरिशिंग बिटवीन ग्रैंड मदर एंड द बर्ड्स. तो खुशवंत सिंह बोलते कि मुझे ऐसा लग रहा है कि अब उनके कोई दूसरे दोस्त हो गए हैं. ओके थर्ड फेज यहाँ से शुरू होता है. वेन द राइटर वेंट टू अ यूनिवर्सिटी ही गॉट अ सेपरेट रूम इन हिज हाउस. द कॉमन लिंक ऑफ द रिलेशनशिप बिटवीन द ग्रैंड सन एंड द ग्रैंड मदर वॉज ब्रोकन. ग्रैंड मदर रियली टॉक टू एनी वन इन द हाउस नाउ. The writer's grandmother quietly accepted her loneliness. She was constantly occupied with her spinning wheel and reciting prayer, and she hardly ever spoke to anyone. Yeah. अब जब खुशवंत सिंह जब यूनिवर्सिटी जाने लगे तो अब खुशवंत सिंह का राइटर का और उसकी दादी का जो रूम था वो सेपरेट करना पड़ा. अब दादी के सारे वक्त जो है किसमें गुजरते थे, या तो वो चरखा चलाती थी दिन भर या फिर वो चिड़ियों को बिट्स देती थी और इस तरह से वो किसी से नहीं बोलती थी. उन्होंने अपने आप को ये जान लिया था कि वो शी वॉज टोटली रिटायर्ड टू हर सॉलिट्यूड. ओके अब उनकी डेली रूटीन पूरी तरीके से बदल गई थी. पहले फेज में क्या था, टू बी टोटली केयर टेकर ऑफ द राइटर. सेकेंड फेज में क्या था, लिटिल बिट इनडिफरेंस बिकॉज ऑफ न्यू सब्जेक्ट टू बी इंट्रोड्यूस. एंड द थर्ड वन बिकॉज द रूम वॉज सेपरेटेड एंड बिकॉज राइटर नीड सम मोर टाइम टू फोकस ऑन हिज स्टडी. अब दोनों में सेपरेशन हो गया तो दादी ट्राई टू क्वाइंट सम न्यू वर्क्स एस्पेक्ट ऑफ हिज लाइफ. तो उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, चरखा चलाना शुरू कर दिया और जो बीट्स होते हैं जानवर चिड़ियों को खिलाने लगी और किसी से वो बोलती नहीं थी और दिन भर वही जप किया करती थी. When the writer was living on a trip abroad for his further studies, his grandmother did not get disturbed at all. Rather, she went to the train station to say goodbye. अब दोनों में क्योंकि एक सेपरेशन था, एक ही घर में रहते थे. राइटर वॉज रैदर बिजी विथ हिज स्टडी एंड हिज ग्रैंड मदर वॉज रैदर बिजी विथ हर ऑन वर्क लाइक फीडिंग बर्ड्स और यू नो या चरखा काटना, ये सारी चीज़ें. फोर्थ फेज तब आता है जब खुशवंत सिंह को यूनिवर्सिटी में दाखिला मिल जाता है और वो उनको छोड़कर जाते हैं. लेकिन दोनों में ऑलरेडी थोड़ा बहुत अलगाव हो गया था पहले जैसा, एक बॉन्डिंग कम हो रही थी. तो इसलिए दादी को जब पता चला कि खुशवंत सिंह यूनिवर्सिटी जा रहे हैं तो ऐसा नहीं कि उनको बहुत ज़्यादा खास फ़र्क पड़ा हो, क्योंकि वो ऑलरेडी थोड़ा बहुत एक दूसरे से थोड़ा एक गैप बन गया था स्टडी की वजह से. तो जब वो जाते हैं तो खुशवंत सिंह को छोड़ने उनकी दादी खुद स्टेशन जाती हैं. ओके अब खुशवंत सिंह जब उनको छोड़ रहा होता है तो उसके मन में ख्याल आता है कि हो सकता है कि दादी क्योंकि इतनी ज़्यादा ओल्ड हो चुकी है तो हो सकता है कि ये मेरी आखिरी मुलाकात हो. और हर वक्त दादी ने अपने आप को शी वॉज टोटली एब्जॉर्व इन चैंटिंग ऑन द रोजरी बीट्स. शी वॉज टोटली एब्जॉर्व इन मेडिटेशन और समथिंग लाइक नाम जप विच इज सो कॉल्ड इन पंजाबी. ओके
और खुशवंत सिंह जब 5 साल बाद आते हैं तो देखते हैं कि दादी अभी भी वैसे ही है। हालांकि खुशवंत सिंह ने 5 साल पहले क्या सोचा था कि हो सकता है ये आखिरी मुलाकात हो और दादी चल बसे, बट दैट वॉज नॉट द केस। दादी इज स्टिल देयर विद द सेम फीचर शी वॉज शी हैड बीन कैरिंग फॉर द लास्ट 20 ईयर्स। ओके, तो अब खुशवंत सिंह जब आते हैं, राइटर जब आता है, तो उनके स्वागत के लिए बहुत सारे आसपास की जो औरतें हैं दादी उनको बुला लेती हैं, और बहुत सारी सिंगिंग होती है और खाने बनते हैं। इट इज़ ए काइंड ऑफ यू नो वेलकम समवन। ये इंडियन कल्चर में पहले हुआ करता था। कोई भी व्यक्ति अगर दूर से आता था तो उनके स्वागत में आसपास के जो औरतें थी तो थोड़ा गाना हो जाता था या भगवान को खुश करने के लिए जागरण हो जाता था। सो दैट काइंड ऑफ फेस्टिविटी नाउअडेज हैज़ कम टू एन एंड, बट इन अर्ली टाइम वेलकमिंग एनी वन वॉज टोटली डिफरेंट। इट वॉज समथिंग लाइक यू नो ऑसम। ओके, शी वेंट टू हर बेड प्रेइंग टेलिंग एंड बीट्स। और वो उस दिन बहुत थक गई और वो अपने बेड पर चले जाती है। और दूसरे दिन क्या होता है, सवेरे उनको हल्का सा माइल्ड फीवर आता है और डॉक्टर आता है तो डॉक्टर बोलता है ठीक है शी विल बी ऑल राइट विद इन कपल ऑफ आवर्स, बट नथिंग नथिंग बट एनी काइंड ऑफ इम्प्रूवमेंट कैन नॉट बी मेड। सो शांत होते होते दादी के हाथों से वो उनकी रोजरी गिर जाती है और इस तरह से दादी पासेज अवे। और उस दिन क्या होता है कि चिड़िया जो है बहुत सारी आके इकट्ठा तो हो जाती है। दैट वॉज अ वेरी इमोशनल एपिसोड ऑफ दिस स्टोरी, हाउ इवन द एनिमल हैज़ एन हार्ट फॉर द पीपुल हु केयर्स देम। यहाँ पे ये देखने को मिलता है। तो आप देखेंगे कि उनके हाथ से रोजरी गिर जाने के बाद बहुत सारी बर्ड्स आती हैं लेकिन वो कुछ भी नहीं खाती हैं, और दाना उसी तरह से छीट दिया जाता है, बट दे डोंट टेक एनी केयर ऑफ दोज बिट्स ऑफ चपातीज। और जब दादी की जब अर्थी निकल जाती है, जब वो घर से बाहर चली जाती है, तब वो सारी चिड़िया हमेशा हमेशा के लिए उड़कर चली जाती है। ओके, सो वन थिंग इज़ वेरी पर्टिकुलर इन द स्टोरी, द वे ऑफ डिस्क्राइबिंग एनी इवेंट्स। एंड वन मोर थिंग, यू माइट हैव नोटिस्ड दैट खुशवंत सिंह हैज़ यूज्ड अ वेरी सिंपल वर्ड्स, बट दे आर यूज इन अ वेरी स्पेसिफिक वे। दैट इज़ द ब्यूटी ऑफ राइटिंग ऑफ खुशवंत सिंह। दैट्स वाई ही हैज़ बीन वन ऑफ द मोस्ट वेल नोन राइटर ऑफ द लास्ट सेंचुरी। ओके, या नाउ अब सेकेंड सेक्शन जो हम लोग यूज कर रहे हैं वो है सेंटेंस एनालिसिस का। ओके, यू हैव बीन थ्रू न्यूज़पेपर, थ्रू योर टेक्स्ट बुक, थ्रू डिफरेंट काइंड्स ऑफ फॉर्म्स, स्ट्रेटजीज और बुक्स, एंड एवरी टाइम यू फाइंड इट टू बी अ वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड और ग्रास्प सम पोर्शन ऑफ द रिटन टेक्स्ट। सो इट इज़ वेरी एसेंशियल, इट इज़ वेरी नेसेसरी फॉर यू एंड स्पेशली मैंडेटरी इन दिस क्लास टू लर्न हाउ टू एनालाइज अ सेंटेंस। इट वॉन्ट बी पॉसिबल फॉर यू टू फिगर आउट द सेंटेंस अनटिल और अनलेस यू हैव द नॉलेज ऑफ सेंटेंस एनालिसिस। सो उसके लिए हम लोग ने क्या किया है कि पहला पैराग्राफ हमने लिया है, एंड वट आई एम गोइंग टू डू विद द फर्स्ट पैराग्राफ ऑफ दिस चैप्टर, द सेम थिंग इज रिक्वायर्ड फ्रॉम यू ईच एंड एवरी चैप्टर्स। एंड इन केस इफ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी इन डिकोडिंग द इंट्रीकेसीज ऑफ द सेंटेंसेज, और इन केस इफ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी इन फिगर आउट द प्रोपोजिशन ऑफ द सेंटेंस, सो यू आर काइंडली रिक्वेस्टेड टू शेयर योर प्रॉब्लम विथ मी। यू विल बी रिस्पॉन्डेड, बी वेरी श्योर अबाउट दैट। ओके, ओके, आई थिंक इट्स क्लियर टू यू नाउ। माई ग्रैंड मदर, ओके, सो माई ग्रैंड मदर माई ग्रैंड मदर
like everybody's grandmother was an old woman. Okay? So इसमें जो subject है वो क्या है? My grandmother. Grandmother is a noun. और nouns के पहले क्या हो सकता है? Determiners हो सकता है. इसलिए यहाँ पे my लगा है. One more thing, कोई भी जो है noun कभी भी single word के रूप में use नहीं होता है. This is the reason, last class में मैंने जो आपको समझाया था कि अगर मैं ये बोलूँ I am teacher, तो it is a wrong sentence, incorrect sentence. क्यों? क्योंकि teacher is a noun और उस teacher के आगे a नहीं लगा है. ओके? तो यानी कि हर noun जो होता है वो एक group में use किया जाता है और हर nouns के लिए जिस चीज़ की जो ultimate ज़रूरत होती है उसको बोलते हैं determiners. And that is because of this importance that is in the favor of determiners, it is different from an adjective. Okay? So my mother, अब देखिए यहाँ पे ये जो दो कॉमा लगा हुआ है इसको आप देखिएगा, इसका यूज हम तब करते हैं जब आप एडिशनल इंफॉर्मेशन ऐड करते हो. ओके? इन केस इफ यू वॉन्ट टू यूज सम एडिशनल इंफॉर्मेशन वी हैव टू यूज केज इन एपोजिशन. उसको हम क्या बोलते हैं? केज इन एपोजिशन. तो अब यहाँ पे माई ग्रैंड मदर जो कि और लोगों की ग्रैंड मदर की तरह ही है वॉज एन ओल्ड वुमेन. ये क्या है? ये वर्ब है. वॉज एन ओल्ड वुमेन. ओके? तो ये चीज आपको क्लियर हो गया कि कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको ऐड करनी हो दैट शुड बी इन बिटवीन टू कॉमास. ओके? एंड दिस काइंड्स ऑफ दिस काइंड ऑफ एडिंग इंफॉर्मेशन इज कॉल्ड केज इन अपोजिशन. तो केज इन अपोजिशन बहुत सारे हो सकते हैं. एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हम जोड़ सकते हैं. अब ग्रैंड मदर लाइक माई ग्रैंड मदर लाइक एवरीबडी ग्रैंड मदर. तो और बाकी जो एडजेक्टिव उनके साथ जो थे जैसे लाइक शी वॉज बेंट और शी वॉज फैट, ये सारे इंफॉर्मेशन आप जोड़ सकते हो. But that should be between the two commas. Are you getting my point? दो कॉमा के बीच में ही होना चाहिए और उस कॉमे के लास्ट में जो चीज होगी दैट इज कॉल्ड वर्ब. ओके? सो कॉम्प्लेक्सिटी कहाँ पे आती है? जब एक ही नाउन के बारे में नाउन इन एपोजिशन या एडिशनल इन्फॉर्मेशन एक से ज़्यादा अगर आ जाएगा तो बच्चे क्या करते हैं? वो थोड़ा मिसलेड हो जाते हैं. वो समझ ही नहीं पाते. वो सोचते हैं कि उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन है वही उसका सब्जेक्ट है. इसको मैं बताता हूँ थोड़ा और अच्छी तरीके से. ओके, लुक माई Now, I have added some more information with the subject. My grandmother, who is very old and slightly bent. अब जैसे यहाँ पे एक दूसरा वर्ब आ गया, is आ गया, तो बच्चे क्या होते हैं? Confused हो जाता है. आप ये सारी चीज को बिल्कुल अलग कर दो, like this. ठीक है? My grandmother came yesterday. This is the main subject, and this is additional information. ओके? ओके, शी हैड बीन ओल्ड एंड रिंकल्ड फॉर 20 ईयर्स. शी हैड बीन,
अब यहाँ पे आप क्वेश्चन कर सकते हो कि हैड के यूज क्यों किया गया. ओके, शी हैड बीन ओल्ड एंड रिंकल्ड फॉर द 20 ईयर्स दैट आई हैड नोन हर. अब देखिए, सॉरी, ये 20 ईयर्स की पहले की बात है और ये पास्ट वन है एंड दिस इज पास्ट टू, तो इन दोनों के बीच में 20 ईयर्स ही है. ओके, सो व्हेन टू इवेंट टुक प्लेस ऑन टू डिफरेंट पॉइंट्स इन द पास्ट, सो द इवेंट दैट टुक प्लेस अर्लियर शुड बी ट्रांसलेटेड इनटू पास्ट परफेक्ट टेंस सिमिलरली. अब यहाँ पे ये इवेंट्स पहले हो रही है और ये कंटिन्यू है, सो हमने इसको पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में राइटर ने किया है. दैट्स व्हाई शी हैड बीन ओल्ड एंड रिंकल्ड फॉर 20 इयर्स. पिछले जब से मैं पिछले 20 सालों से जब से मैं उनको जान रहा हूँ, उनके चेहरे पे हमेशा उसी तरह की झुर्री थी और वो उसी तरह की बूढ़ी दिखती थी. पीपुल सेड दैट शी हैड वंस बीन यंग एंड प्रीटी एंड हैड. अब यहाँ पे देखिए एंड, और ये हैड आया है और ये हैड आया है, ठीक है. इवन हैड ए हस्बैंड बट दैट वॉज हार्ड टू बिलीव. ओके, अब देखिए पीपुल सेड, यहाँ पे देखिए नरेशन का कितना अच्छा इस्तेमाल किया गया है. आप लोग जानते होंगे कि जो नरेशन में अगर कोई पास्ट इंडिफिनिट हो तो उसको पास्ट परफेक्ट में ट्रांसलेट करते हैं. तो आप ये देखिए, रिपोर्टिंग स्पीच, पीपल सेड दैट, अब शी हैड बीन, जबकि यहाँ पे होगा क्या अगर देखा जाए, नरेशन अगर डायरेक्ट में करोगे तो आप पीपल के बाद इन्वर्टेड कॉमा में शी वॉज वंस यंग एंड प्रीटी एंड हैड नेवर हैड अ हस्बैंड. तो उसको जब हमने इनडायरेक्ट में जब चेंज किया तो अब देखिए पास्ट इंडिफिनिट परफेक्ट में हो गया, बट दैट वॉज हार्ड टू बिलीव. अब फिर देखिए दैट के बाद वॉज क्यों आया. ये वॉज इस वजह से आया कि ये जो एक पूरी चीज है, ये पूरी चीज को हम लोग ने एक सेंटेंस, एक सब्जेक्ट बना लिया कि वो कभी जवान हुआ करती थी और उनके भी हस्बैंड हुआ करते थे. ये एक बात, ये पूरा सब्जेक्ट हो गया. दैट वॉज हार्ड टू बिलीव, ऐसा यकीन करना बहुत ही मुश्किल था. ओके, माई ग्रैंड फादर्स पोर्ट्रेट हंग अबव द मेंटल पीस इन द ड्राइंग रूम. अब इसमें देखो आप प्रीपोजिशनल फ्रेज देखो कैसे यूज हुआ है. ओके, पहली चीज अबव द मेंटल पीस. What is mantel piece? You might have seen in cold region. लोग क्या करते हैं अपने घरों में नीचे आग जलाने के लिए थोड़ा अंगीठी एक वॉल में उस तरह का कंस्ट्रक्शन कराते हैं और ऊपर एक एक प्लेस, कोई चीज़ को प्लेस करने के लिए एक टेबल जैसा फ्लैट बनाते हैं, तो उसको बोलते हैं mantel piece. तो उस mantel piece के ऊपर, और वो mantel piece है कहाँ पे, अब इसको आप इससे कनेक्ट करो. ओके, दिस नाउन शुड बी कनेक्टेड टू दिस वन एंड पिक्चर पोर्ट्रेट शुड बी कनेक्टेड टू मेंटल पीस. तो एक मेंटल पीस के ऊपर दादा की एक तस्वीर टंगी हुई है और वो मेंटल पीस का है, दैट इज इन द रूम, ड्राइंग रूम. ही वोर अ बिग टर्बन एंड लूज फिटिंग क्लॉथ. और ही वोर, वो एक बहुत ही ढीली ढाला कपड़ा पहने हुए है और एक टर्बन, टर्बन मीन्स यू नो पगड़ी, दैट इज अ ट्रेंड्स इन पंजाबी कल्चर और इन मैनी कल्चर. हिज लॉन्ग वाइट बियर्ड कवर्ड द बेस्ट पार्ट ऑफ हिज चेस्ट. और उनकी दाढ़ी इतनी, यहाँ पे जो बेस्ट पार्ट ऑफ द चेस्ट जो खुशवंत सिंह ने जो बात कही, वो सिर्फ ये कहना चाह रहे थे कि उनकी दाढ़ी जो, उनकी जो बियर्ड है वो काफी लंबी है. एंड ही लुक एटलीस्ट 100 ईयर्स ओल्ड एंड द पिक्चर हंग ओवर द मेंटल पीस इज सजेस्टिंग दैट ही इज मोर देन और नियर अबाउट 100 ईयर्स ओल्ड. ओके,
ही डिड नॉट लुक द सॉर्ट ऑफ पर्सन हु वुड हैव ए वाइफ और चिल्ड्रेन. और उनको देख के ऐसा नहीं लग रहा है कि इनके कभी कोई इनकी कोई वाइफ होगी और इनके बच्चे होंगे. ओके अब यहाँ पे देखिए सॉर्ट ऑफ ए पर्सन. ओके तो सॉर्ट ऑफ ए पर्सन को आप काइंड ऑफ ए पर्सन भी यूज कर सकते हो. ओके और टाइप ऑफ ए पर्सन भी आप कर सकते हो. ही डिड नॉट लुक द सॉर्ट ऑफ ए पर्सन हु वुड हैव अ वाइफ और चिल्ड्रेन. वुड हैव लुक हियर इज ए फ्रेज वुड हैव. ओके वुड हैव वुड इज ऑलवेज यूज इन ए सपोजिशनल केस कि होगी. इट इज नॉट सर्टेन. ओके कि आई वुड कम. इट इज नॉट डेफिनेट दैट आई विल सर्टेनली कम बट सर्टेनली वी कैन से आई वुड कम. सो देर इज नो डिक्लरेशन और एसर्शन. इट इज अ काइंड ऑफ हाइपोथेटिकल कंडीशन. ओके ही लुक्ड एज इफ ही कुड ओनली हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ ग्रैंड चिल्ड्रेन. और उनको देखकर ऐसे लगता है कि इनके अगर कोई कुछ अगर इनके रिलेशन में कोई होगा तो बहुत सारे सिर्फ ग्रैंड चिल्ड्रेन ही होंगे. एज फॉर ग्रैंड माई ग्रैंड मदर बींग यंग एंड प्रेटी द थॉट वॉज ऑलमोस्ट रिवॉल्टिंग. अगर ये सोचा जाए कि मेरी दादी भी कभी जवान होंगी तो ये बात गले के नीचे नहीं उतर रही है. ये थॉट ही बहुत ही रिवॉल्टिंग है. ये जो थॉट मेरे मन में आ रही कि वन शी वॉज अ यंग यू नो इट वॉज समथिंग लाइक ए कंट्रास्ट. व्हाट आई एम सीइंग व्हाट आई फाइंड माई और हाउ माई ग्रैंड मदर इज. तो वो दोनों में कंट्रास्ट दिखा रहा है. शी ऑफन टोल्ड अस ऑफ द गेम शी यूज टू प्ले एज ए चाइल्ड दैट सीम क्वाइट एब्सर्ड एंड अनडिग्निफाइड on her part and we treated it like the fables of the prophet she used to tell us. Okay? अच्छा आपने आपको करना क्या है कि अब मुझे आप लोग सिर्फ ये करके दिखाओ. She often से लेके ये she often told us of the game she used to play as a child. Okay? अब यहाँ पर जो एक एक एक, एक एक वर्ब एक वर्ड यूज किया जा रहा है यूज टू इज ऑलवेज यूज टू टू टेल द हैबिचुअल एक्टिविटीज. ओके बट यूज टू इज ऑलवेज यूज इन पास्ट टेंस. ओके फॉर एन एग्जाम्पल इफ यू से मैं स्कूल जाया करता था इट इज एन इवेंट टू प्लेस एट एनी पॉइंट इन द पास्ट. So certainly you can say yes, I used to go to school. But now, अगर आजकल मैं स्कूल जाता हूँ तो you are not allowed to use this used. You can translate this thing or present habitual activities through present indefinite tense. So you can say I go to school every day. Okay? So she used to play as a child. और वो हमेशा ये बताती थी कि जब वो छोटी थी तो वो किस तरह का गेम खेला करती थी. इट वॉज समथिंग लाइक ए फैबल्स. वो बड़े बड़े महात्माओं की कहानी पैगंबरों की कहानी मतलब ऑल व्हाट शी वॉज प्री ऑक्यूपाइड विथ वॉज नथिंग बट रिलीजन्स एंड माइथोलॉजी. ओके अब यू आर सपोज यू आर इंटाइटल टू डू फिनिश दिस चैप्टर बाय योर ऑन एंड but you have to do one thing sentence analysis in case if you find any difficulty I'm here to support you but you need to be more interactive. Okay so we have covered two things summary of the portrait of a lady which was quite interesting but the method of telling or the method of description was more fantastic than the story in itself because it is simply it is a kind of information what kind of atmosphere or ambience or what kinds of bonding they have when they were when a writer was too young but the way all this event was displayed on the paper is totally remarkable right. Okay now
my third section, which is very important, it is today itself I am going to introduce, and that is cognitive development. Oh my God, you know, if you're not very intelligent, if you're not able to collect each and everything taught to you, it would be very difficult for you to survive with the hope to qualify NEET or IIT. It is just like a dream which has never come on surface. Why? Because for the very obvious reason, and that is cognitive development. If your memory, if your rational thought has not been yet developed by you, it will create a lot of problem. So today, because I'm the language teacher, but even I would try to support you in terms to sharpen your, to make you sharpen your mind, to make you more rationalized, for you to have a lot of tools that make you, that enables you to think out of the box. Okay, let's start. Okay. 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 And in the section of cognitive development, we are going to learn how to make our memory stronger, okay, more effective in essence. Okay. Now let begin with an example. अभी मैं क्लास यहाँ लेने आया और मैंने गाड़ी को लॉक किया, चाबी के साथ मैं ऊपर आ गया और फिर मैं एक दूसरे रूम में चला गया, वहाँ मैं पानी पी रहा था, बट ऑल ऑफ सडन मैं वहाँ पे चाबी भूल गया और फिर मैं मेन रूम में आ गया. क्लास लेने से पहले फिर मेरे मन में चिंता हुई कि मैंने चाबी कहाँ खोया, और फिर मैं सोफे पे, काउच पे, इस रूम या दूसरे रूम में मैं ढूंढता गया, और यहाँ तक कि अब क्योंकि यू नो लॉस ऑफ मेमोरी और ये इस तरह की अगर आप में कुछ भी एक्टिविटीज़ होती तो आप अगल बगल को नहीं बताते हो, यू फील यू नो इट इज़ अ काइंड ऑफ इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स. आप मैं चुपचाप से नीचे गया फिर से, एंड इट वॉज़ वेरी ऑकवर्ड, इट वॉज समथिंग लाइक ए बिजार. मैं नीचे गया, वहाँ से देखा कि वहाँ भी चाबी नहीं है, आई वाज शॉक. और फिर मैं इधर उधर करते हुए मैं जहाँ पर मैंने पानी पिया था वहाँ पर एक स्टॉल पर मैं चाबी भूल गया था. अब आप मुझे ये बताइए कि क्या मेरी मेमोरी कमजोर है? इट्स ए वेरी सिंपल क्वेश्चन. और इस तरह की सिचुएशन आपके पास भी आती होगी, यू हैव मोबाइल, आप में से कितनों ने तो मोबाइल ही कितना सारा मोबाइल खोआ दिया होगा. ऐसा क्यों होता है? सो माय फर्स्ट क्वेश्चन कि क्या मेरी मेमोरी कमजोर है? इस क्वेश्चन का आंसर एक लेवल और नीचे उतर के देखते हैं. जिस टाइम मैं पानी पी रहा था और मैं एक दोस्त का कॉल भी मेरे उस टाइम अटेंड कर रहा था, तो मैंने अपनी कीज़ को वहाँ पे रख दिया. तो जब मैं कीज़ रख रहा था, क्या मैं उस टाइम वहाँ पे था? क्या वो एक्टिविटीज़ को मैंने रजिस्टर किया? नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल. सो द फर्स्ट प्रायोरिटी मेमोरी स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको होना क्या है? रजिस्ट्रेशन. कोई भी इंफॉर्मेशन दैट नीड्स टू बी रजिस्टर्ड वेरी प्रॉपरली, इट इज़ वेरी नेसेसरी. अगर कोई चीज़ आप रजिस्टर ही नहीं करोगे,
वो कोई चीज़ आपके दिमाग में आ ही नहीं, आपने देखा भी नहीं, माइंड भी नहीं किया, अटेंटिव भी नहीं रहे, हाउ कैन इट बी पॉसिबल फॉर यू कि तुम्हारी मेमोरी स्ट्रांग हो जाए? ओके, इट इज़ वेरी रिडिकुलस। तो अगर कोई ये कहे कि मेरी मेमोरी कमज़ोर हो गई है, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी रिसेंट जो सर्वे हुआ है, जो रिसर्च हुए है, दैट सजेस्ट दैट कि हम लोग मसल एक्सरसाइज जिस तरह करते हैं और अपनी मसल को मजबूत बनाते हैं, उसी तरह ब्रेन स्टॉर्मिंग एक्सरसाइज करके हम अपने ब्रेन को भी मजबूत बना सकते हैं। और ऐसा करने में वो न्यूरॉन्स जो एज के साथ बनना बंद हो जा रहे थे, वो न्यूरॉन्स फिर से काम करने लगते हैं। दिस इज़ वॉट आई एम रिवीलिंग इज नथिंग बट द सर्वे। अ नंबर ऑफ साइंटिस्ट हैज़ वर्क बिहाइंड दिस सर्वे। ओके, सो वन थिंग कि अगर मेरी उम्र हो रही है, मेरी याददाश्त कमज़ोर रही है, दैट इज़ अ मिथ। दूसरी चीज़, अरे फिजिक्स भी मुझे पढ़ना है, केमिस्ट्री भी पढ़ना है, मैथ्स के फार्मूले भी याद करने, ओ माई गॉड, इंग्लिश में वेकैबलरी हिलेरियस, यू नो। और आपके मन में ये है कि अगर हम ये सारी चीज़ एक साथ याद करेंगे तो मैं पूरी चीज़ अपने आप में याद नहीं कर पाऊंगा, ये भी मिथ है। द मोर यू रिमेंबर द मोर यू कैन रिमेंबर, जितना हो सके आप याद ज़्यादा से ज़्यादा करिए और वो आप रिटेन भी कर सकते हैं, इट्स अ वेरी फैक्ट। तो आप ऐसा नहीं कि आपने पढ़ लिया तो अब ये कैसे कलेक्ट किया। आई हैव सीन सो मैनी स्टूडेंट, आई हैव सीन सो मैनी आइडियल जो कि अरेबिक स्कूल में अलग पढ़ते थे, उर्दू अलग, इंग्लिश अलग, मैथमेटिक्स भी अलग। तो ऐसा नहीं था कि वो उनको कहीं से कोई प्रॉब्लम आ रही थी। तो अगर आपके मन में ये है कि ज़्यादा याद करने से पिछली चीज़ें अगर भूलेंगे, तो ऐसा नहीं है। हाँ, उसकी एक टेक्निक है। आप तीसरी चीज़ की कोई दवा खाने से या ब्रेन बूस्टिंग कोई भी मेडिसिन हो उससे आपको कोई फ़ायदा होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे हम एक्सरसाइज करते हैं, हमारी अपनी मसल है तो हम अपनी मसल को मेंटेन करने के लिए क्या एक्सरसाइज करते हैं। सिमिलरली जो रिसर्च हुआ है उसमें ये इट्स सजेस्टेड कि अगर हम लोग रोज़ ब्रेन एक्सरसाइज करें, दिमागी कसरत करें, तो उसमें फिर से वो न्यूरॉन्स बनने लगते हैं, भले ही से आपकी एज जितनी भी हो। ओके, सो फर्स्ट थिंग इज रजिस्ट्रेशन। तो पहली चीज क्या होना चाहिए, आप मेरा अगर क्लास अटेंड कर रहे हो, इफ यू आर अटेंडिंग एनीथिंग बी अटेंशन। आप जब कभी भी कोई चीज़ बहुत ही ध्यान से सुन रहे हो, कैच कर रहे हो ना, तो आप पूरी तरीके से, बल्कि आप रहो ही ना, आप अटेंशन बन जाओ। और ये कैसे पॉसिबल है? तो जो हमारे जो भी डोर्स जो बाहर को खुलते, जैसे आँख, कान, ओके, माउथ, ये सारी चीज़ों को एक तरफ लगा दो, तो उससे क्या होगा, रजिस्ट्रेशन विल बी मोर स्ट्रोंगर, मोर इंटेंस। ओके, सो रजिस्ट्रेशन टू मेक योर मेमोरी स्ट्रोंगर, इट इज़ वेरी नेसेसरी फॉर यू, इट इज़ वेरी कंपल्सरी फॉर यू टू पे अ लॉट ऑफ अटेंशन टू वॉट यू आर डूइंग। बी वेरी श्योर अबाउट दैट, यू वॉन्ट मिस इवन ए सिंगल पॉइंट। ओके, नेक्स्ट वन, रिटेंशन, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग फॉर यू। व्हाट इज रिटेंशन? आप मेमोरी को जो आपने आज पढ़ा वो एग्जाम तक कैसे उसको आप रिटेन कर सकते हो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू। क्योंकि पता चला आप फर्स्ट चैप्टर अभी आपने पढ़ा, आपको सारा याद है, थर्ड चैप्टर जाते जाते आपको क्या हो गया, आप भूलने लगे। अब इसके लिए क्या किया जाए, इसके लिए भी मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ। मैं मार्केट जाता हूँ, बहुत सारे सामान मैं लेकर आता हूँ, वेजिटेबल, एग्स, सॉक्स, बुक्स, डिफरेंट काइंड्स ऑफ आर्टिकल्स मैं मार्केट से लेकर आता हूँ और सबको एक ही कमरे में इधर उधर मैं रख देता हूँ। अब मुझे एग्स अगर चाहिए तो हम क्या करेंगे,
वो चीज़ें हमने जहाँ जहाँ रखी थी वहाँ वहाँ ढूंढेंगे हम, दैट विल क्रिएट अ प्रॉब्लम, ठीक है। और इसी तरह मान लीजिए मुझे बटन हो गया या नीडल्स हो गई, मुझे ढूंढना हो तो सारी चीज़ें ढूंढना पड़ेगी। तो रिटेंशन को मजबूत करने के लिए आपको सबको सेल्फ में लगाना है। वेजिटेबल्स एग्स आप फ्रीज में रखोगे, ठीक है, चाबी आप अपना जो ड्रॉअर है उसमें रखोगे। तो स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन को अगर सेल्फ करके हम रखें तो जो रिटेंशन पावर होती है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। ओके, सो सेकेंड पॉइंट इज रिटेंशन, मीन्स इन्फॉर्मेशन शुड बी सेल्फ, शुड बी प्लेस कैटेगोरिकली। तो फ्रीज में हमको जो सामान रखना था हम वही रखेंगे, एग्स, वेजिटेबल, समथिंग लाइक ऑल दोज थिंग्स, जहाँ पे जो चीज़ रखी है वहाँ पे रखना है। इसी तरह जब कोई आप चैप्टर याद करते हो, अगर फिजिक्स का आप याद कर रहे हो तो फिजिक्स के जो टर्म्स हैं, टर्मोलॉजी आपने यूज़ किया है उसको एक अलग बॉक्स में रखो, केमिस्ट्री का एक अलग में रखो। तो उससे क्या होगा कि ऐसा नहीं होगा कि आप केमिस्ट्री का क्वेश्चन कर रहे हो और फिजिक्स की आपको बात याद आने लगे। सो दैट इज़ द टेक्निक, रिटेंशन कैसे बढ़ा। एंड द लास्ट वन, रिकलेक्शन। तो यू कैन से इट इज थ्री आर फॉर्मूला, राइट। अब इसमें हम क्या करते हैं, अब पता चला कि अभी सारे बच्चे आप लोग खूब तैयारी कर रहे हो और अभी 11th स्टार्ट भी नहीं हुआ है तो भी आप पढ़ ले। अब ज़रा सोचो, आपका जब एग्ज़ाम आएगा तब तक ये सारी इन्फॉर्मेशन, ये सारी स्टडी जो आप जिस समय बहुत ही मेहनत से कर रहे हो, उनका क्या होगा, वो कन्फ्यूजिंग स्टेज में आ जाएगा। तो आप एग्ज़ाम में सोचोगे अरे इसका आंसर येस होगा कि नो होगा, क्योंकि अब एक लॉन्ग गैप हो गया है, ठीक है। तो रिकलेक्शन मीन्स यू मस्ट बी एबल टू रिकॉल ईच एंड एवरीथिंग एज एंड व्हेन दे आर रिक्वायर्ड। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, टाइम मैनेजमेंट। सो लिटिल बाय लिटिल इट वाज माय फर्स्ट इंट्रोडक्शन अबाउट द कॉग्निटिव पावर टू यू, बट स्लोली एंड स्लोली वी शैल फोकस ईच एंड एवरीथिंग एंड बी वेरी श्योर अबाउट दैट द टेक्निक आई एम गोइंग टू टेल यू विल हेल्प यू अ लॉट। एक्चुअली यू विल स्टार्ट एंजॉइंग, बिकॉज वंस यू स्टार्ट टेकिंग दिस एक्सरसाइज इनटू प्रैक्टिसेस, सो ऑल ऑफ सडन यू नो यू विल फाइंड योरसेल्फ टू गेट इन्वॉल्व्ड, एंड एवरी इन्वॉल्वमेंट डिमांड्स कंसेंट्रेशन। तो यू डोंट नीड टू डू एनी एक्स्ट्रा काइंड्स ऑफ कंसेंट्रेशन, सिटिंग इन द रूम एंड वॉचिंग समथिंग विदाउट ब्लिंकिंग, नो नो नो, दिस इज द ओनली वे। ओके, रजिस्ट्रेशन, सी ईच एंड एवरी थिंग। ओके, सो आई थिंक टूडे वी हैव कवर थ्री थिंग्स। फर्स्ट ऑफ ऑल समरी, द पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी। Later on, when I start a revision, then I will do each and everything, multiple choice question or different aspect of writing, short writing, long writing and comprehension. But the second important thing was sentence analysis. If you follow me seriously, if you do at least three first five paragraphs, if you analyze the first five paragraph and if you are able to understand noun in apposition, subject, verb or sentence element, you will find yourself to have a great change in reading. You will find yourself to be more sufficient in understanding, in grasping the comprehension. Okay, it's up. Good day.